देखना चाहिए ना कि वहाँ एलपीजी कितना सस्ता है और यहाँ पेट्रोल कितना महंगा। 12 साड़ी ओढ़ने बिछाने के दाल चावल पूरा चला सर। एनआयटी के अंडर में आता है. एक थेंब पाणी नाही येत. नुकसान झालेली पराठी आहे. मी कुण्या प्रकारे जगावं हाच माझा मोठा प्रश्न आहे. देश का जो मेन प्रॉब्लम है ये कास्ट है. प्राइवेट में भी रिजर्वेशन होना चाहिए. आहे इसके लिए हमें को सड़क पर आना पड़े. प्रशासन इसके ऊपर कोई ख्याल देते नहीं है. आवाज आपकी. नमस्कार, मैं हूं प्रेमलता मौर्य। स्वागत है आवाज आपकी में। जिस तरीके से लगातार कहा जा रहा था कि महिलाओं ने जो अपने घरों में पैसे बचा कर रखे थे, क्या आखिर वो भी काला धन में गिना जाएगा? आखिर वो क्या चाहती हैं, हम उनसे ही जानेंगे। जिस तरीके से नितिन हमारे कैमरामैन है, हम उनसे अनुरोध करेंगे एक बार यहाँ पर कैमरा घुमाएं। जिस तरीके से लगातार महिलाएं यहाँ पर इकट्ठा हुई हैं, वो बताना चाहती हैं कि जिस तरीके से उन्होंने अपने घरों को बचाने के लिए क्या क्या जतन अब तक किए हैं। जिस तरीके से 500 और 1000 के नोट अचानक बंद कर दिया गया, तो उन्होंने जो पैसे काट काट कर बचाए थे, आखिरकार उनका उपयोग उन्होंने कहाँ किया है और किस तरीके से उन्होंने अपने घर में ये पैसे बचाए थे। क्या उनको ये तकलीफ हो रही है कि क्या ये काला धन है? इस तरीके के कई प्रश्न जो हैं उनके मन में लगातार बना हुआ है। आपसे जानेंगे, जिस तरीके से 500 और 1000 के नोट अचानक बंद कर दिए गए, तो कितनी समस्या हुई थी आपको? बहुत तकलीफ हुई है। 500 की 1000 की नोट बंद करके हम लोग को बहुत तकलीफ हुई है। हमारे 5 लड़कियां, हम शादी वगैरह कैसे करेंगे? हाँ, ये मोदी जो है बंद कर दिए तो हमको तो अब बहुत तकलीफ हो रही है। हमारा धंधा पानी सब बंद है। हमारे घर में एक टाइम खाना मिल रहा है, एक टाइम नहीं मिल रहा, तो हम बच्चों को कैसे पालेंगे? ये अच्छा नहीं किए हैं, ये बहुत बुरा किए हैं मोदी जी। ऐसा सरकार ना कोई आया है ना आएगा। सरकार के इस फैसले से जो है हर कोई परेशान है, हर कोई अपना घर चलाने की किल्लत में लगा हुआ है। आखिर किस तरीके से वो पैसे बचाती हैं अपने घर चलाने के लिए? आपको कितनी दिक्कत हुई जब से 500 1000 के नोट बंद हुए? बहुत दिक्कत हुई, बचाए थे थोड़ा बहुत। तो क्या किया पैसे? तो उसको भजाने गए तो उधर से भी धक्का मार के भगा दिए, तो कहाँ जाना? वो 2000 की नोट दिए तो 1 महीना तक तो टूटी नहीं, 10 दिन। जिस तरीके से 2000 का नोट मिला, जब आप बाजार में जाती हैं सामान खरीदने, तो कितनी दिक्कत होती है छुट्टे को लेकर? बहुत दिक्कत हुई कि छुट्टा ही नहीं मिला था। एक पहचान वाले थे, मजबूरी में दे दिए हमको, वही अभी तक हम लोग चला रहे हैं। कई दिनों का पैसा उन्होंने बचा के रखा था, वही वो खर्च कर रही हैं। आपसे जानेंगे, जब बाजार जाते हो तो क्या दिक्कत होती? एकदम अचानक बंद केल्यामुळे पैसे आम्हाला खूप त्रास होतो. बाजारात गेल्यानंतर भाजीवाल्याच्या गाड्यावर जरी गेलं तरी 500चे सुट्टे कुणी देत नाही. ते म्हणतात की तुम्ही जा परत, भाजी न घेताच आम्हाला परत यावं लागतं. आणि बँकेत लाईन लावली तर 2000ची नोट मिळते, त्यानंतर सुट्टे तर कुठे देतच नाही. औषध पाणी गेलं तरी सगळं उधारीवर भरलेलं सामान, राशन पाणी सगळं उधार चालू आहे. कारण आमचा तर काही धंदा वगैरे नाहीच आहे, त्यामुळे पगारावर सगळं चालतं. तर ते तिथे पण बँकेला खूप रांग लावलेली, दिवसभर गेलं ते तर रजा घ्यावी लागते ना, एवढा त्रास होतो मग सगळ्यांना. पैसे कुछ बचा के रखा था। जिस तरीके से कहा जाता है कि गृहिणी जो होती है वो पैसे बचा कर रखती है, कुछ अगर घर पे मुसीबत आए वो पैसा इस्तेमाल करने के लिए, तो कभी पैसा बचा के रखा था आपने? थोड़ा बहुत था तो अभी बैंक में जमा कर दिया ना, फिर पैसा ही नहीं है तो कहाँ से करे खर्चा? अभी क्या करने का? काला धन का काला धन था ही नहीं काला धन। जो नौकरी से थोड़ा बहुत बचा के रखते वो क्या काला धन हो गया? बिल्कुल, जो पैसा वो बचा के रखती हैं, क्या वो काला धन हो गया? आपसे जानेंगे, कितनी दिक्कत होती है जब बाजार में जाती हैं? बहुत मजबूरी है। 1500 का नोट बंद कर दिए, बहुत मजबूरी है। सब्जियां नहीं मिल रहे हैं, राशन नहीं मिल रहे हैं, सब्जी नहीं मिल रहे हैं, मिर्चा नहीं मिल रहा है, कोई देने का राजी नहीं है। कुछ भी नहीं था, 1000 2000 था तो उससे खर्चा कैसे चलेगा? धंधा पूरा ठप पड़ा हुआ है। आप गए थे बैंक में, कितना समय लाइन लगाया था? 4-5 टाइम लगाए सारे। 4-5 टाइम। हाँ, तो लेकिन जाएंगे ना तो 2000 4000 ऐसा देते हैं। घर में बाल बच्चे खाने का कैसा क्या हिसाब से खाएंगे? हाँ, पैसा बचा के ले जाके बैंक में डाल दिए। केला बेच, भाजी बेच, सुपारी बेच करके मेहनत करके पैसा कमाए लाए। क्या हराम का पैसा नहीं है वो? हाँ, मेहनत का पैसा है। मेहनत का पैसा उसकी में डाल के फिर अपन मेहनत उठा के जाके लाइन लगा के रात भर दिन भर बैठ के लाइन लगा के 2000 देगा, 4000 देगा, खर्चा पानी कैसा चलेगा? सीनियर सिटीजन जिस तरीके से कहा गया था, उनके लिए कुछ सुविधा की जाएगी, और सुविधा मिली आप बैंक में गई तो? पहला टाइम पे नहीं था, 2 दिन बाद में मिल गया शायद। फिर उसके बाद में देखो अभी 8-8 दिन को बाद में देगा। बस किसकी शादी है, ब्याह है, कुछ काम है, तो इतना पैसा कब तक जमा करके करेगी? ठीक है, घर में शादी है तो वो धीरे धीरे पैसा जमा करके वो शादी कैसे करेंगे? आपसे जानेंगे
माता जी जब गए बाजार में कितनी तकलीफ हुई थी? बहुत तकलीफ हो गई। वो लोग बोलते हैं मोदी को जाके पैसा दो, मोदी को 2 छुट्टा देगा, हम लोग छुट्टा नहीं देने वाले बोलता है। तो मैं बोली क्या करें, अभी किसके पास छुट्टा लेने के लिए जाए? बोले 2000 का छुट्टा मिलेगा नहीं। बोले रखो अपने पास, भाजी नहीं देते, वापस ले लेते। रोज़ कमाना है, रोज़ खाना है बच्चों का घर के अंदर, क्या करेंगे? रोज कमाना है, रोज खाना है। जिस तरीके से और लोग हैं हम उनसे जानेंगे कि क्या क्या दिक्कत इन दिनों में उन्हें हुई है, क्या कहना चाहती हैं? मोदी सरकार बहुत ज़्यादा गलत किए हैं, उनको फिर सरकार बनने को चांस नहीं मिलना चाहिए। बहुत ज़्यादा गलत किए हैं। सबके पास काला धन नहीं है, सब लोग गरीब भी हैं, अमीर भी हैं, सबके पास काला धन नहीं है। बहुत गलत किए हैं मोदी सरकार, उनको सरकार बनना ही नहीं चाहिए। गरीब लोग को भूखन मार रहे हैं, छोटे छोटे बच्चे हम लोग को काबले तड़प रहे हैं, खाना नहीं खाएंगे, कैसे जिएंगे, कैसे स्कूल का खर्चा चलेगा, कैसे बाहर जाएंगे, कैसे घर में खाएंगे, कैसे जिएंगे। ऐसे सरकार बनने को कोई चांस नहीं मिलना चाहिए। बिल्कुल ऐसी सरकार वो दोबारा नहीं चाहते। इस तरीके की जो है इस तरीके की बात कर रहे हैं। आपसे जानेंगे, बाजार में जाते हैं तो क्या दिक्कत होती है? छुट्टा नहीं मिलता है बाबा, और जो मिलता है वो खाने को नहीं मिलता है, पैसे नहीं रहता है। बैंक में जाओ धक्का खाओ, इधर भगाए जाओ उधर भगाए जाओ, लाइन में जाओ, कल आओ परसों आओ, ऐसे करके घर में तकलीफ। कितना भाजी तरकारी का हम लोग को दिक्कत होता, राशन वाले से देते ही नहीं है। बैंक में लाइन लगाए तो कितना समय गया आपका? बहुत समय गया, कम से कम दिन भर लगा, और फिर भी 2 दिन नंबर लगा के 1 रुपया भी नहीं मिला। क्यों नहीं दिया उन्होंने पैसा जब आप लाइन लगाए थे? बोले बैंक में पैसे नहीं है, छुट्टा खत्म हो गया, जाओ बाद में आने का। फिर दूसरे दिन गए, फिर भी नहीं मिला। बच्चे का फीस भरना है, खर्चा है घर का। औरत लोग कहाँ से खर्चा चलाएंगे? जब आदमी लोग को धंधा पानी नहीं चलेगा तो कहाँ से खर्चा चलाएंगे? कहाँ से आदमी लोग से खर्चा मांगेंगे? आप कुछ पैसे बचा कर रखी थी, जिस तरीके से कहा जाता है कभी इमरजेंसी 1000 तो सब औरत के पास रहता है भाजी तरकारी में, वो भी नहीं चलता है, क्या करें? 1000-2000 रुपया भी इन्होंने बचा के रखा था, वो भी जो है उनके पास नहीं बचा है, क्योंकि वो बैंक में इस पैसे को डाल चुकी हैं। या वो बाजार में जब जाती हैं, लोगों से मिलती हैं या बाजार में सामान खरीदने जाती हैं तो उन्हें छुट्टे भी नहीं दिए जाते। आप गए थे, कितने का नोट मिला था आपको बैंक से? 2000 का, और जो है ना 100 का। बिल्कुल, जिस तरीके से आप देख सकते हैं ये गृहिणी हैं जो घरों में रहकर काम करती हैं, और जो यहाँ वहाँ से पैसे बचता है वो इमरजेंसी के लिए बचा के रखती हैं कि अगर घर पर कोई दुविधा होती है या किसी तरीके की परेशानी होती है तो ये पैसा वो इस्तेमाल करेंगी। रुकेंगे यहाँ छोटे से ब्रेक के लिए, ब्रेक के बाद फौरन हाजिर होंगे। आवाज आपकी। ब्रेक के बाद आपका स्वागत है। जिस तरीके से महिलाएं अपनी समस्या सरकार तक पहुंचाने की कोशिश कर रही हैं, आखिर वो चाहती हैं कि ये उनका जवाब दे कि क्या वो जो पैसे बचा कर रखी थी क्या वो काला धन में गिना जाएगा। ऐसी कई चीज़ें जो हैं उनके मन में चल रही है, उनके जहन में चल रही है, उसका जवाब वो चाहती हैं। हमारे साथ कुछ युवती जुड़ी हैं, हम उनसे जानेंगे कि आखिर उनको क्या समस्याएं हो रही हैं। आपसे जानेंगे क्या दिक्कत होती है जब मार्केट में जाते हैं? हम जब मार्केट में जाते हैं वहाँ पैसे नहीं लेते, 500-1000 की नोट। और पहली बार तो ये है, जब हम वहाँ जाते हैं तो वहाँ बोलेंगे 500 की नोट नहीं चलेगी, आप रिटर्न जाओ। जब रिटर्न आएंगे तो हमारे पास कैसे, हम खाएंगे पिएंगे कैसे? और फिर हमारे स्कूल, हम कॉलेज में पढ़ते हैं, कॉलेज का फीस नहीं लेते हैं। और इसी तरह मोदी 500-1000 का नोट बंद करेगा तो हम कॉलेज में किस तरह जाएंगे? हमें कॉलेज से निकाल दिया जाएगा तो हम कैसे पढ़ेंगे? और बच्चे लोग का खर्चा कैसे चलेगा? मोदी क्या अच्छा कर रहा है? मोदी को ऐसा नहीं करना चाहिए था। हम मेरे पापा इतना पसीना बहाकर तब पैसा लाते हैं, और फिर वो जब लाते हैं तो उन्हें इतना शुगर का बीमारी, तो फिर भी वो करते हैं। हम लाइन में जाते हैं, लगाते हैं तो बोलते हैं पैसा ख़त्म हो गया। वक्त पे नहीं पैसा मिलता है, जब जाओ वहाँ रोज़ खड़े रहना पड़ता है बस, पर बोलते हैं वहाँ पैसा ख़त्म हो गया। बिल्कुल, लाइन में खड़े रहते हैं और पैसा खत्म हो गया, ऐसी दिक्कतें भी उन्हें कई बार झेलनी पड़ी है। आपसे जानेंगे क्या कहना चाहती हैं? मोदी सरकार बोले थे 15-15 लाख रुपया देंगे गरीब लोगों के, तो 15 लाख रुपया दें, क्योंकि हमारे घर में 3 लड़कियां, जवान लड़कियां हैं, शादी कैसे होएगा, खर्चा कैसे चलेगा? इस तरीके से आप देख सकते हैं किसी न किसी के जहन में कोई ना तो कोई सवाल जो है वो प्रधानमंत्री से करना चाहते हैं, उसका जवाब वो चाहती है। क्या कहना है? मुझे ये कहना है, मोदी ने किसी के घर में शादी है, बोलता है 2.5 लाख में शादी करवा। क्या किसी का 2.5 लाख में शादी होगा? वो खुद तो शादी किया है नहीं,
और दूसरे अगर 2.5 लाख में शादी का, आजकल तो मंगनी भी 2.5 लाख में नहीं हो। बिल्कुल, मंगनी भी जो है 2.5 लाख रुपए में नहीं होता, ऐसा कहना। और भी लोग हैं, हम उनसे जानेंगे आखिर उन्हें क्या क्या दिक्कत जो है झेलनी पड़ती है। अंकल क्या कहना चाहते हैं, कितनी दिक्कतें हुई हैं इन दिनों में? 125% दिक्कतें आ रही हैं और हो रही हैं मैडम। यानी हम लोग छोटे कारोबारी हैं, छोटे कारोबारी में हमारा 15 फैमिली है, उनको चलाना हमारे लिए वैसे ही दुश्वार था। 2.5 साल का वक्फा जो गया है मोदी सरकार का, वहीं से पूरा हिंदुस्तान टूट गया है। टूटते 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 आस लगा के बैठे थी, अब अच्छे दिन आएंगे, अब अच्छे दिन आएंगे। इतना बुरा दिन कर दिए, इतना बुरा दिन कर दिए कि मोदी जी से कोई डायरेक्ट सवाल नहीं कर सकता, नहीं तो मोदी जी की इज्जत आबरू पब्लिक ना रखे। इतना घटिया घिनौना काम किए हैं नोट बंद करके। हमारे देश में, इंडिया में जो भी करेंसी है, किसी मंत्री के पास है, किसी स्मगलर के पास है, किसी बिल्डर के पास है, उसको काला धन नहीं कहा जाता, क्योंकि वो पैसा इंडिया टू इंडिया में घूमता है, कहीं ना कहीं घूमता है। काला धन सिर्फ इंडिया के बाहर जो पैसा है इंडिया में आता नहीं, उसे काला धन कहा जाता है। ये गलत विवाद पैदा करके मोदी जी ने बहुत ही गलत किया है, इतना गलत किया है। पूरा हिंदुस्तान उन्हें पूरे उनके नाम से पूरा हिंदुस्तान की औरतें, बूढ़े, बच्चे, मर्द सब रो रहे हैं और बद्दुआ दे रहे हैं, दुआ नहीं दे रहे हैं। मोदी जी अपना सीना जो ठोक के कहते हैं हमको दुआ मिल रही है, उनको दुआ नहीं मिल रही, बद्दुआ मिल रही है। आज हमारे घर में राशन नहीं है, बनिया बोलता पहले का पैसा पेट करो फिर राशन देंगे। हमारे घर में उपवास चल रहा है, चटनी खाने के लिए कोतमीर हरी मिर्ची नहीं मिल रहा है। और इससे अच्छा क्या होगा आप बताइए मैडम? पूरी दुनिया में ऐसा नहीं हुआ जो इंडिया में मोदी जी ने किया है, और मोदी जी इसका भरपाई पाएंगे आते इलेक्शन में। बिल्कुल, जिस तरीके से आप देख सकते हैं कि इन्होंने जिस तरीके से कहा है, उनकी आंखों में आंसू भी आ गया है। उनका कहना है कि उनके घर में उपवास चल रहा है, क्योंकि उन्हें दुकानदार को देने के लिए पैसे नहीं हैं, क्योंकि लगातार वो बैंकों के बाहर लाइन लगाते हैं, उन्हें पैसे भी नहीं दिया जाता है। ये भी कहेंगे कि जिस तरीके से अब 1000 के नोट जो हैं वो बाज़ारों में नहीं चलेगा, केवल वो ATM में या फिर बैंकों में जाकर जमा कर सकते हैं। ऐसी कई समस्याएं हर किसी के दिलो दिमाग में चल रही है कि आने वाला दिन क्या उनका अच्छा होगा। जिस तरीके से अच्छे दिनों का वादा किया गया था, क्या वाकई में लोगों के अच्छे दिन आए हैं? ऐसे सवाल जो हैं लोगों के जहन में चल रहा है। और भी लोग हमारे साथ जुड़े हैं, हम उनसे जानेंगे उनकी समस्या क्या है, वो क्या इस फैसले से खुश हैं या क्या चाहते हो बीजेपी सरकार से, और आने वाला दिन उनका कैसा होगा, ये जवाब जनता उन्हें देगी। ऐसे जहन में लोगों ने बसा लिया है। आपसे जानेंगे कितनी दिक्कत हुई है इन दिनों में? बहुत दिक्कत हुआ, बहुत। मोदी जी जब से नोट बंद किए बहुत दिक्कत हुआ है। अभी तक बैंक में जाओ लाइन लगाओ, नोट मिलता नहीं है, और ATM में जाओ वहाँ भी लाइन दिन भर लगाओ, पैसा मिलेगा नहीं। और उसके बाद 1500 रुपया लेके जाओ राशन वाला और मेडिकल वाले से वापस भेज देते हैं। हम लोग इतना तकलीफ में राशन नहीं भरा पा रहे हैं, बच्चे लोग उपवास कर रहे हैं, अब क्या करें? नहीं ले रहे हैं, पैसा नहीं ले रहे हैं। वो लोग सीधा वापस बोलते हैं कहाँ छुट्टा दूँ, कैसे लेके आऊँ? और 500 का अगर सामान लो तब जाको दे रहे हैं, नहीं तो नहीं दे रहे हैं। 500 का 500 हम लोग का कमा रहे हैं, 500 उनको दे दें तो राशन क्या भराएंगे? मोदी जी बहुत गलत कर रहे हैं। आने दिन में उनको पता चल जाएगा क्या वोट मिलेगा क्या नहीं मिलेगा। हम लोग उनका इंतजार कर रहे हैं। आज जैसा हम लोग तकलीफ में, आगे चल के वो भी तकलीफ में आएंगे। और क्या बोलूं उनके लिए? उन्होंने जो तकलीफ देखी है, आने वाले दिनों में ऐसी तकलीफ उन्हें भी झेलनी पड़ सकती है, ऐसा लोगों का कहना है। आपसे जानेंगे, जिस तरीके से लगातार जो है ऐसी समस्याएं आप भी देख रहे होंगे, लगातार जो पैसों की समस्या बनी हुई है, आप भी इस सारी चीज़ों से जूझ रहे हैं। हाँ, बहुत सारी तकलीफ है। ऐसा कुछ नहीं है कि आज बोलते हैं 2-2.5 लाख रुपया बैंक में डालो, और 2-2.5 लाख में होता क्या है अच्छी रेट में? अगर वो आके नीचे ज़मीन पे आ जाए तो उनको खुद को मालूम पड़ जाएगा। आज वो सैर कर रहे हैं, मालूम है उनके लिए सब कुछ मिल रहा है। हाँ, उनके आगे पीछे सारा सब कुछ है। आज बोलते हैं 2-2.5 लाख, 2.5 लाख डालो, 2.5 लाख डालो। 2.5 लाख क्या करेंगे वो? हाँ, आज गरीब आदमी जो भी है, किसके ऐसा अकाउंट में नहीं होगा कि 2-2.5 लाख रुपया नहीं होगा? हाँ, कौन ऐसा व्यक्ति होगा जिनके पास में 2.5 लाख रुपया नहीं होगा, ऐसा भी कहना है उनका। और भी लोग हमारे साथ में हैं, खास करके महिलाएं यहाँ पर अपनी समस्याएं जो हैं लेकर पहुँची हुई हैं। वो चाहती हैं कि उनका निवारण करा जाए। जिस तरीके से 1000 और 500 के नोट अब
बैंकों के द्वारा नहीं एक्सेप्ट किया जाएगा, केवल 500 रुपये जो है पेट्रोल पंप ATM द्वारा ही वो निकाल सकेंगे। इस तरीके की कई चीज़ें जो हैं उनके जहन में घुस रही है। हम उनसे जानेंगे, ऑनलाइन ट्रांजैक्शन का नाम जानती हैं आप, कैसे किया जाता है? नहीं मालूम है मुझे। जिस तरीके से उन्होंने कहा है कि ऑनलाइन ट्रांजैक्शन किया जा सकता है, आप जिस तरीके से चेक बनाकर लोगों को पैसे दे सकती हैं या ऑनलाइन चीज़ों को आप वहां से खरीद सकती हैं, बेच सकती हैं, तो ऐसी चीज़ों का कभी इस्तेमाल किया है आपने? नहीं, कभी नहीं किया, कभी मालूम नहीं हुआ है, ना मालूम होएगा। इतना ज़्यादा पढ़ी लिखी नहीं हूँ मोदी सरकार के तरह। मोदी सरकार ज़्यादा चैप्टर है, क्योंकि गरीब का पैसा खींच रहा है, पैसा देने में खिचखिचा रहा है। पैसा छपवाया नहीं, डायरेक्ट बंद कर दिया, उसके ऊपर गोली मार दो तो उसको कैसे लगेगा? जी बिल्कुल। माता जी, आप जानती हैं ऑनलाइन ट्रांजैक्शन का कभी नाम सुना है आपने? नहीं सुना, कभी सुना ही नहीं। और जो है जो मुस्लिम जो पब्लिक जो है मुस्लिम की, उनको नौकरी बिल्कुल है नहीं। जी बिल्कुल है। जिस तरीके से ऑनलाइन ट्रांजैक्शन की बात कही गई थी कि अगर कोई चीज़ लेनी या खरीदनी या बेचनी हो तो आप ऑनलाइन ट्रांजैक्शन कर सकते हैं, ऐसे कई महिलाएं हैं जो ये नहीं जानते कि ऑनलाइन ट्रांजैक्शन कैसा है, तो वो इस चीज़ों का इस्तेमाल कैसे कर सकती हैं। रुकते हैं यहाँ छोटे से ब्रेक के लिए, ब्रेक के बाद फौरन हाजिर होंगे। आवाज आपकी। ब्रेक के बाद आप सभी का स्वागत है। जिस तरीके से लोगों की समस्या से हम आपको रूबरू कराते हैं, आज हम ऐसी ही समस्याओं को लेकर लोगों के बीच में आए हैं। आखिर क्या चाहते हैं वो लोग? जिस तरीके से पैसों का ट्रांजैक्शन रोक दिया गया है या जिससे उसकी अदला बदली को रोक दिया गया है, कितनी दिक्कतें उन्हें झेलनी पड़ती है, आपसे जानेंगे। जिस तरीके से ऑनलाइन ट्रांजैक्शन की बात कही गई है, या ATM द्वारा इस्तेमाल करना या चेक द्वारा उन्हें पैसे की लेन देन करना, ऐसी कई चीज़ों का जो है उपयोग है जो करने के लिए कहा गया। आप कैसे इस्तेमाल करेंगे इन सब चीज़ों को? अभी हम लोग को अगर कहीं जाना हो, कहीं भी अगर जाते हैं, या रेल में जाएं या मतलब उसमें जाएं, रिक्शे से जाएं या कहीं से जाएं, तो हर जगह क्या चेक लेके जा सकते क्या? या हर जगह ATM चलेगा क्या? मतलब हाँ, हमको बहुत प्रॉब्लम होगी ना। अभी भी हम लोग बस से जाते हैं तो हमको छुट्टे पैसे नहीं है, बहुत सारी प्रॉब्लम है। और रिक्शे से जाएं या बस से जाएं, कोई ऐसा तो है नहीं कि हमको तो कहाँ का चेक देंगे हम लोग ले जाके। हाँ बिल्कुल, कहाँ वो चेक लेकर जाएंगे, किस किस को देंगे, ऐसी कई दिक्कतें जो हैं लोगों को लगातार बनी हुई है। आपसे जानेंगे कितनी दिक्कत होती है? अरे अब तो सुबह में नाश्ता भी नहीं मिलता, कॉलेज पैदल जाना पड़ रहा है। मेट्रो वाले, बस वाले, न रिक्शे वाले कुछ नहीं ले रहे 500-1000 की नोट, तो हम कहाँ जाएंगे? यहाँ से हम पैदल जाए, कॉलेज छोड़ के ATM में लाइन लगाना पड़ रहा है। अब क्या पढ़ेंगे हम? मोदी जी बोले थे बेरोजगार को रोजगार मिलेगा, क्या मिला? अरे उनको पकड़ो ना जिनके पास काला धन है। आम पब्लिक को परेशान करके क्या मिलेगा? अच्छे दिन यही है क्या हम पब्लिक को परेशान करना? जी बिल्कुल, लोगों को परेशान करना क्या अच्छे दिन है? आपसे जानेंगे चाचा, जिस तरीके से बाहर जाते हैं, चेक बुक, ATM कार्ड लेकर जाते हैं, साथ में क्रेडिट कार्ड वगैरह। पहली बात मैडम, मेरे पास तो ना चेक है ना बुक है, मैं अनपढ़ आदमी हूँ। और मेरे उम्र के 50 से 55-60 के लोग बहुत ही कम पढ़े लिखे लोग होंगे, 80%। अभी जो आने वाली नस्ल है ये पढ़ रहे हैं, लेकिन इनके हाथ में कारोबार नहीं है। कारोबार है तो सिर्फ 50, 55, 60 के उम्र वालों के पास में है। और बच्चे जो अभी हुए हैं वो पढ़ रहे हैं, वो पढ़ाई पढ़ेंगे कि कारोबार में आए। हम लोग तो अनपढ़ लोग हर जगह अटक गए। ये सब कानून 25 साल बाद लगाना चाहिए ताकि हिंदुस्तान में भी 50% लोग पढ़ लेवें। अब भी 10 से 15% लोग पढ़े लिखे हैं, 85% अनपढ़ है। थोड़ा पढ़ना नहीं होता है जब तक हर नियम हर कानून ना समझे। और इतनी तकलीफ है मैडम, ट्रेन में जाओ टिकट मास्टर भगाता छुट्टा लेके आप, बस में जाओ बस वाला उतार देता, रिक्शा वाला पहले पूछता भाई तुम्हारे पास चेन है? नहीं है, नहीं लेता है। हम लोग अभी बुढ़े हो गए, 60 साल की उम्र हो गए, 3 किलो 4 किलो 5 किलोमीटर कैसे चलेंगे? और बगैर चले कारोबार नहीं होगा। हम लोगों का छोटा छोटा धंधा है, चलना पड़ता है, मेहनत करना पड़ता है। औरतों को भाजी के लिए 100 रुपया दो, उसमें से वो 10 रुपया निकाल के रखती हैं। ज़रूरत पड़े, बच्चा इमरजेंसी में बीमार पड़ जाए, हॉस्पिटल में पहले डिपॉजिट बोलते हैं 5,50,000 डिपॉजिट भर। कहाँ से लाएंगे? अगर 2-5 हजार औरतें 10-10 रुपया काट के नहीं रखेंगी तो पैसा कहाँ से आएगा? मर्द का क्या, मर्द तो हमेशा कर्जदार रहता है, व्यापारियों का कर्जदार रहता है, उसकी खुद का पैसा उसके पास नहीं रहता। घर चलाती हैं तो औरतें चलाती हैं, 10-20 काट के वो अपना रखे रहती। कोई बच्चा इमरजेंसी में बीमार हो गया, हॉस्पिटल जाना हुआ, पहले उधर जाओ, बोलेगा 5,000 डिपॉजिट भरो। अब वो नहीं रहेगा तो बच्चे का इलाज कैसे होगा?
इसलिए वो सब पैसा जो भी था सब नष्ट हो गया, किसी काम में नहीं आया। जो था वो बैंक में भरवा लिया और वापस बैंक वाला देने की नीयत भी नहीं रखता है। इसलिए कि मैं 2 लाख जमा किया, मेरे को 2000 देता है, वो ये कौन सा कानून है? हमारा ही पैसा हमको ना मिले, ये धोखा दे रहा है। सरासर आवाम को धोखा दे रहे हैं, बैंक से लेके मंत्रालय तक के लोग धोखा दे रहे हैं। और समझ लो पब्लिक की ऊपर डकैती किया है सरकार ने, ना कि कानून लगाया है। सरीहन ये डकैती है। हमारा यही कहने का मतलब है कि आने वाला दिन हमारे लिए अच्छा होगा कि मोदी जी के लिए अच्छा होगा, वो देखें। बिल्कुल। और भी महिलाएं जिस तरीके से लोगों का दर्द आप देख सकते हैं, उनकी आंखों में दिखाई दे रहा है, उनका दर्द जो है उनकी आंखों से छलक रहा है। हम कुछ कहने की यहाँ पर जरूरत नहीं करेंगे, आप खुद समझ सकते हैं, आप खुद समझदार हैं कि उनकी आंखें क्या बयां करना चाहती थी। आपसे जानेंगे माता जी, ऑनलाइन ट्रांजेक्शन ATM कार्ड कभी इस्तेमाल किया है आपने? आम्हाला काय माहिती नाही ते ATM कार्ड आम्ही लिहिलोच नाही, तर ATM कार्ड कुठलं माहिती आहे आम्हाला? गरीब लोक पटपटा उपाशी मारतात, आमच्या लेकराचा 8 दिवस झालं उपाशी आहे, इथं नवरा मरून गेलाय, कुठून घालाव? सरकार देते का आम्हाला? मागितल्यावर भीक देतात का कोण? आम्ही कसं का खाओ सांगा? आमचेच पैसे घेऊन आम्हाला चोर बनवलं त्यानं। लोगों का कहना है कि उनके पैसों में ही वो डकैती के तौर पे अपने आप को महसूस कर रहे हैं, क्योंकि उनका पैसा उन्हें ही नहीं मिल रहा है। आपसे जानेंगे, ऑनलाइन ट्रांजैक्शन ATM कार्ड या क्रेडिट कार्ड कभी इस्तेमाल किया है आपने? कुछ वैसा कार्ड भी इस्तेमाल नहीं किया है और करने भी नहीं आता है, कभी बैंक में भी ज़्यादा गया नहीं, इसके लिए वो भी मालूम नहीं है। बच्चे लोग का फीस भरने का होगा तो बहुत परेशानी हो रही है। अभी 500-1000 का नोट एक अचानक से बंद कर दिया, उसके वजह से तो बहुत बच्चे लोग को भी तकलीफ हो रही है। भाजी लाने जाओ तो भाजी भी नहीं मिलती है, और घर में पैसा थोड़ा बहुत जमा तो वो भी जमा करके 2000 का लेके जाओ तो कोई छुट्टा भी नहीं दे रहा है। बहुत परेशानी हो रही है कि 10-5 रुपया किसको देना, भाजी लेना ले जाना, कुछ भी नहीं हो रहा है। आप भाजी की दुकान में जाते हैं या किसी किराने की दुकान में जाते हैं तो सबसे पहला प्रश्न वो क्या करता है? वो बोलता है छुट्टा है क्या? छुट्टा है तो लो, नहीं तो वापस चले जाओ। छुट्टा है या नहीं है? पहले लोग पूछते थे सामान क्या चाहिए, लेकिन अब पूछते हैं जेब में छुट्टे पैसे हैं या नहीं है। आपसे जानेंगे ऑनलाइन ट्रांजैक्शन के बारे में, ATM कार्ड, पैन कार्ड, आधार कार्ड कुछ जानती हैं? आधार कार्ड हमारे पास है, हम जानते होते नहीं हैं, हम उतना पढ़े लिखे नहीं हैं। लेकिन जो है ये मोदी जी तो बहुत बेकार किए हैं। राशन की दुकान पे जाओ तो वो पहले पूछेंगे कि आपके पास छुट्टा है या नहीं है, तो हम राशन लेंगे कहाँ से, अब बच्चे को खिलाएंगे कहाँ से? जो हमारे घर में बच्चे हैं, एक टाइम खाते हैं तो एक टाइम भूखे रहते हैं, वो हम कहाँ से लाएं? ये मोदी जी अच्छा नहीं किए हैं, बहुत बुरा किए हैं पब्लिक के हक में। बिल्कुल, बहुत बुरा हो रहा है उनके साथ में। आपसे जानेंगे, ATM कार्ड वगैरह इस्तेमाल करते हैं आप कभी? इतना तो पढ़े लिखे हैं नहीं, हम लोग हाउस वाइफ है। अब पढ़े लिखे रहते तो अपना कहीं जॉब करते, नहीं कुछ और करते, घर में खाना तो नहीं पकाते। अब इतना पढ़े लिखे नहीं है, इसके लिए हम लोग घर पे ही रहते हैं, तो ATM ये सब के जानकारी नहीं है हम लोग को। जानकारी उन लोगों के पास में नहीं है, अवेयरनेस नहीं है लोगों के पास में। वो कभी ATM कार्ड या जिस तरीके से हम ऑनलाइन ट्रांजैक्शन की बात करें, पेटीएम की बात करें, ऐसी कोई चीज़ें उन्होंने अब तक इस्तेमाल नहीं की है, उसका नाम भी उन्होंने कभी सुना नहीं है। आपसे जानेंगे, ATM कार्ड कभी इस्तेमाल करने गए हैं आप बैंक में? नहीं बाबा नहीं, हम लोग ATM नहीं, हम लोग इतना पढ़े लिखे नहीं हैं, हम लोग क्या जाने ATM कार्ड, हम लोग के ज़माने में पढ़े नहीं उतना, तो हम लोग क्या जाने ATM। हम लोग उसको डालने को नहीं, पैसा निकालने को नहीं, हम लोग को नहीं समझता है, कुछ भी नहीं समझता। घर में रहते, खाना बनाते, भाजी तरकारी लाते और क्या करते हैं। तो बिल्कुल जिस तरीके से आप देख सकते हैं, यहाँ पर ज़्यादा से ज़्यादा हाउस वाइफ हैं। उनका कहना है कि वो पढ़े लिखे लोग नहीं हैं, उन्हें ये सारी चीज़ें इस्तेमाल करनी नहीं आती हैं। वो चाहती हैं कि वो सारी चीज़ें हो, जिस तरीके से पहले उनका घर चल रहा था उसी तरीके से घर चले, जिस तरीके से वो जीवन बिता रहे थे उसी तरीके से उनका जीवन बीते। इस तरीके की कई समस्याएं लोगों के जहन में बनी हुई है। उनको हर रोज़मर्रा की ज़िंदगी में भटकना पड़ रहा है। जब वो मार्केट जाती हैं, जब वो किराने की दुकान में जाती हैं, तो सबसे पहला प्रश्न उनसे किया जाता है, क्या आपके जेब में छुट्टे पैसे हैं? तो ही आप यहाँ पर सामान खरीद सकती हैं। ऐसी कई चीज़ें जो हैं यहाँ के लोगों में बनी हुई है। यहाँ की नहीं, हम पूरे देश की बात करें तो ऐसी कई समस्याएं हैं जहाँ पर कई ऐसे पढ़े लिखे लोग नहीं हैं, या कोई ऐसे कई लोग हैं जो इस सारी चीज़ों को इस्तेमाल नहीं करते हैं। आज के लिए बस इतना ही। कल किसी और इलाके में अन्य समस्याओं के साथ आपके साथ में मौजूद रहेंगे। मुझे और मेरी टीम को दीजिए इजाज़त। नमस्कार।